संदीप जी, दिवाकर सर, जैकी सर, संतोष सर, ऑल द डिग्निटरीज प्रेजेंट हियर. व्हाट कैन आई से अबाउट डांस? इट वाज इलेक्ट्रिफाइंग. अ वाइब्रेंट लेडी हु इज 98 इयर्स ओल्ड यंग dancing with a little bit older guy. So she is forever young, and we all need to learn from her. She's in the book of records, UK, but she's in our hearts, in the record of our hearts, and I'm sure that we have a lot to learn from her. Her flexibility, her vigor, the expressions, everything. And you really matched him like anything. So great. I really enjoyed every bit of seeing it. So thank you. Thank you so much for obliging us. Thanks. I'm sure you all want to hear your favorite star, Jackie Shroff, speak. Yes? Yes? So Jackie, may I please request you to come here? And you have charmed Tom anyways. So please just speak about what you felt. Oh, it's blessed is the word, yeah. Guru. Blessings are you mother chicha kala mein kya honge. Sorry. Yeah, I'm sorry. Really off the one. Aage aage kya? Blessings hai baba inke sath Amrita ji, aap sab jo aaye hain Tao ji, lady, wow. Lovely. I'm blessed to be with you. Thank you so much, Sabhagar, for calling me and letting me grace such a beautiful occasion. It's fantastic. Look at that. Dancing keeps you, wow, young. Here we are, my friends. Dance all the way, Jai Hind, Jai Maharashtra. God bless. Thanks for coming, Tauma. Amrita ji, thank you so much. We have a small gift for you. We would like you all to please present that map. Could I especially please come into the center? On
honestly, it's just been wonderful. Sandeep is an amazing guy. He's doing some amazing creative work, and I think it's this beautiful world, which joins us all together of creative pursuits. And I'd like to thank Amrita ma'am for coming. It was beautiful for you to come and support this. And Tao, you're amazing. You're a rock star, and I'm looking forward to enjoying the evening with you and Jackie ji and all the rest of you. So congratulations on the amazing work. We have some lovely gifts for you, ma'am. Please, applause. Jackie sir, can I please have you here? We have some lovely flowers for you by Zalpa. I'm rather overwhelmed with this wonderful experience. Honestly, every time I come back to India, I feel that I'm renewed and I'm full of what we all stand for in life, that oneness that's in everybody across the world is always prominent in India. It really is. Can you tell your secret of fitness? Your secret of fitness? Secret. Get up every morning and say, this is going to be the best day of my life. Don't ever put negative thoughts in your mind because they materialize. Only put in your mind positive and oneness. Oneness with the whole world. आज ताओ जी को वो 98 इयर्स की है और अभी उनका नाम वर्ल्ड बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में आज दर्ज हुआ. संदीप सोपरकर ने यहाँ पे एक प्रोग्राम आयोजित किया था एंड आई एम सो हैप्पी अबाउट इट. लुकिंग एट हर 98 इयर्स की है, इतनी अभी 99 की होने वाली है 13 अगस्त को. तो इतनी एनर्जी, इतना फ्लेक्सिबिलिटी, ये अगर
आप किसी में देख सकते हैं तो ये है, और वी शुड ऑल गेट इंस्पायर्ड एंड सो मच पॉजिटिविटी. जैसे उन्होंने कहा, नेगेटिविटी दिमाग में नहीं रहना चाहिए, पॉजिटिविटी रही तो यू कैन एक्चुअली बी हेल्दी, फिट एंड ऑलवेज एन इंस्पिरेशन. टू अच्छा लग रहा है एवरी आर्टिस्ट. हाँ, अभी अभी कुछ मूवीज़ के सॉन्ग आ रहे हैं 2 से 3 महीने में, और लेटर सम सिंगल. मैं आपको गाने में ही दिखूंगी, नो एक्टिंग. Well, it's an honor कि ताऊ से मैं डांस किया एंड हर नेम मेरे डांस के साथ में वर्ल्ड टूर रिकॉर्ड्स में आया है. मैं ताऊ को थैंक यू बोलना चाहूँगा, वर्ल्ड टूर रिकॉर्ड्स थैंक यू बोलना चाहूँगा, नवीस जी को थैंक यू बोलना चाहूँगा, बिकॉज दे ऑल डिड दैट. माय डियर फ्रेंड जैकी श्रॉफ आए थे, उन्होंने ट्रॉफी दी ताऊ को. सो इट्स अ प्रिविलेज कि मुझे डांस करने को मिल रहा है उनके साथ में. वेल, रिहर्सल किए, मैं बहुत नर्वस था डांस करने के लिए, बिकॉज मुझे कोरियोग्राफी इतनी याद नहीं थी. बट डांस करते करते मुझे स्टेप बता रही थी क्या होने वाले हैं. सो आई थिंक दैट शोज हर एनर्जी, दैट शोज अ पॉजिटिविटी, दैट शोज हाउ शार्प अ माइंड इज, कि अभी भी वो कोरियोग्राफी याद रख के कोरियोग्राफी कर सकती हैं. एंड आई फील नर्वस. मेरे फिटनेस का राज है टू डू डांसिंग ऑल द टाइम. टू मी डांस इज स्पिरिचुअलिटी, डांस इज मेडिटेशन, एंड दैट कीप्स मी फिट ऑलवेज. थैंक यू. I am really excited actually, and I would like to thanks to Sandeep ji jinhone mujhe invite kiya, and I'm really surprised actually, first time. She's like 99 years old and still she's going to perform, and I'm glad that I'm here, and bahut excited hu dekhne ke liye unka performance. Abhi tak maine dekhi nahi hai, so kitna enjoy kiya dance performance baad jo hua usse dekha. Maine abhi dekhi nahi hai actually dance ko, nahi dekha nahi abhi. अभी जस्ट आई हूँ मैं, तो अभी जो परफॉर्म होंगे वो देखने वाली हूँ. और आपकी मूवी क्या आने वाली, क्या आने? मेरी एक्चुअली अभी जस्ट वेब सीरीज ख़त्म हुई है, लव लाइफ एंड स्क्रू अप्स, अभी रिलीज़ होके यूट्यूब पे आप पूरा सीजन देख सकते हो. अभी सेकंड सीजन हम शूट करने वाले हैं, प्लस मेरी फिल्म आ रही है गेम पैसा लड़की, जो अक्टूबर में है, अभी टाइम है. सो आई एम जस्ट होपिंग. मूवीज़ में एक्चुअली मैं बहुत सारे शेड्स हैं मेरे, मैं ग्लैमर भी हूँ, सीधी सारी सिंपल लड़की भी हूँ. सो इट्स लाइक मिक्स मैच कैरेक्टर. कुछ खास इट वॉज वेरी टफ फॉर मी, बिकॉज ग्लैमर कैरेक्टर जो है वो मैं फर्स्ट टाइम मैंने किया था, एंड नॉर्मल सिंपल कैरेक्टर तो हम करते रहते हैं, आम लाइफ में हम वैसे ही हैं, एंड इट वॉज लिटिल टफ फॉर मी. बट लाइफस्टाइल से कौन सा मैच कर रहे हैं? मेरी लाइफस्टाइल से सिंपल जो मैंने लव लाइफ स्क्रू अप में कैरेक्टर प्ले किया था सुनैना, वो बहुत मैच होता है, मैं रियल लाइफ में वैसे ही हूँ. सो थैंक यू सो मच. ये कहना चाहूँगी कि मैं बहुत फॉर्चुनेट हूँ, मेरी बहुत किस्मत अच्छी है, क्योंकि मैंने उनका रिहर्सल भी देखा. तो अभी तो बहुत मीडिया मेरे सामने खड़ी हुई थी और लोग से थे, तो मैं बीच बीच में उसे उनका परफॉर्मेंस देख रही थी. लेकिन मैं खुशकिस्मत ये हो गई मेरी कि मैंने उनको रिहर्सल करते हुए भी देखा, और जब मैं उनसे मिली मैंने उनके बारे में फिल्म देखी, और मैं कुछ आज यहाँ पे एंकरिंग भी करने वाली हूँ, उनके बारे में बात करने वाली हूँ. लेकिन जब मैंने साक्षात उनसे देखा, मैंने जाकर उनसे कहा कि मैम मैंने आपके बारे में पढ़ा सुना और मैं बहुत इंप्रेस्ड हूँ कैसे, तो उन्होंने जब मेरा हाथ पकड़ के कहा कि मैं आज भी सीखती हूँ, आज भी सीखने को बहुत कुछ है, मैं आपसे भी बहुत कुछ सीखूँगी, तो मैं तो बिल्कुल लाजवाब हो गई, मैं चुप रह गई. बट उनका परफॉर्मेंस देखकर, जैसे कहते हैं कि ऐसे दिल खोलकर नाचो कि कोई ना देख रहा हो, तो आज उनका परफॉर्मेंस देखकर ऐसा लगता है कि वो हमेशा अपने लिए नाचते हैं. वो तो फिट दिख ही रही 90 इयर्स में, आप भी काफ़ी फिट दिख रही है, आपके फिटनेस का राज क्या है? मेरे फिटनेस का ये राज है कि आजकल मैंने थोड़ा खाना कम किया है, वॉक शुरू किया है, और अपने पे थोड़ा ध्यान दे रही हूँ, क्योंकि मैं चाहती हूँ कि अगर मेरी किस्मत ने साथ दिया और उम्र ने भी साथ दिया, तो मैं भी 99 की उम्र में ताऊ की तरह थोड़ा सा भी अंश अगर कर पाई डांस, तो वो करना चाहूँगी. अब तक ससुराल सिमर में माता जी के रूप में देख रहे हैं, क्या मूवीज़ में आ रहे हैं? नहीं, अभी तक मूवीज़ वालों ने मेरे टैलेंट को पहचाना नहीं है, कुछ एक ने पहचाना है लेकिन ज़्यादा ने नहीं. मैं अभी भी वेट कर रही हूँ कि ऐसा कोई धुआंधार रोल मेरे लिए लिखा जा रहा है जो फिल्म वालों को लगेगा कि सिर्फ मैं ही कर सकती हूँ, और वो मेरे पास दौड़े चले आएंगे और मैं तुरंत हाँ कर दूँगी. थैंक यू सो मच.
अपकमिंग कुछ प्रोजेक्ट्स हैं? मैं ससुराल सिमर का पिछले 6.5 साल से चल रहा है, साथ में मेरा प्लेस चलती रहते हैं, आप जानते हैं मैं स्टेज से बहुत प्यार करती हूँ, तो इसीलिए मेरा नया प्ले शुरू होने वाला है लिनेट दुबे के साथ, जो ट्विंकल खन्ना के कहानी के ऊपर निर्धारित है, सलाम लोनी आपा, तो वो मेरा नया प्रोजेक्ट है। थैंक यू सर। और हमेशा जैसे ही डांस करते हैं जैसे कि मतलब एक अलग ही उत्साहता हो जाती है, एक इंस्पिरेशन है मेरे को अपने आप में, और उनसे जितना मिलो उनसे जितना बातें करो, एक्चुअली इंस्पिरेशन फॉर ऑल ऑफ अस यंगस्टर्स यंगर जनरेशन। तो मैं तो बहुत वेट कर रही थी अपने आ जाने में, आई केम टू द शो कमिंग, तो आज काफ़ी एक्साइटेड है। बिल्कुल, आप क्या कहना चाहेंगे? हाय, मैं युवराज पाराशर, एंड ताओ से मिलना ही एक बहुत बड़ी उपलब्धि है। आज मैंने उनको परफॉर्म करते हुए देखा, 99 ईयर ओल्ड उस एज पे इस कुर्ती के साथ डांस करना, योगा करना, आई मीन ये हम सब लोगों के लिए बहुत बड़ी सीख है, और वो तोहफा है ऊपर वाले का। आज मैं बहुत ज़्यादा मतलब लकी समझ रहा हूँ अपने आप को कि मैंने उनको परफॉर्म करते हुए देखा, एंड क्रेडिट आई विल गिव टू संदीप सोपारकर जिन्होंने ये पॉसिबल किया। सो आई एम फीलिंग ग्रेट। देखा जाए तो डांस में डांस करने में काफ़ी एनर्जी लगती है, तो उसमें कितना फिट रहना पड़ता है? 99 ईयर्स लेडी है, बहुत ही फिट है, हमारे लिए एक एग्जांपल हो जाता है, क्योंकि हम उनके एज तक पता नहीं हमारी हेल्थ कैसी होगी, मेंटल पता नहीं जिंदा भी रहेंगे कि नहीं, बट शी इज इंस्पिरेशन इन वेरियस वेज, क्योंकि वो आज भी हाई हील्स पहन कर डांस करती हैं, और हाई हील्स पहन कर वो माउंटेन क्लाइंबिंग भी करती हैं, और कहीं ना कहीं उनसे अगर आप बात करें तो ऐसा लगता है कि वो कल पर नहीं जीती, वो टुमारो पर जीती, आज और टुमारो। काफ़ी फिट दिख रही, देखा जाए तो फिर आपका फिटनेस क्या है? पहले कि मुझे ताओ ने बहुत इंस्पायर किया जब मैं उनसे लास्ट टाइम मिली थी, और उन्होंने कहा था कि बेसिकली फ्रेम ऑफ माइंड और योगा बहुत ही इंपॉर्टेंट है आज की जनरेशन के लिए, एंड आपका इतना लाइफ स्टाइल इतना हेक्टिक होता है, तो कहने के लिए योगा इज़ वेरी वेरी एसेंशियल एंड डांस इज़ वेरी एसेंशियल, और थैंक्स टू संदीप सोपारकर हू इज़ वेरी डियर फ्रेंड, इसके लिए मैं डांस कंटिन्यू कर रही हूँ, एंड And he organizes this wonderful event, so thank you to him. Upcoming projects की बात करें तो क्या क्या है? जी, upcoming projects में क्या क्या है? मेरे डांस कंटिन्यू हो रहा है और मैं साउथ में ज़्यादा काम कर रही हूँ। थैंक यू। ये तो वर्ल्ड बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में ताओ की जो एंट्री है वो हम सब के लिए गर्व की बात है, पर्टिकुलरली एवरी वन हु इज लिविंग इन इंडिया, उनको भी एक इंस्पिरेशन है कि 98 इयर्स में कोई इस तरह से डांस कर सकता है, उसकी एनर्जी जो है वो एनर्जी किस तरह की एनर्जी उनके पास है, एंड इट कैन ओनली हैपन बिकॉज ऑफ द योगा, और जो उन्होंने अपना इनर जर्नी साथ में रखी है उसकी वजह से आज हम लोग जो देख रहे हैं, सो इट इज़ एन ऑनर फॉर अस कि हम लोग लंदन में इंग्लैंड में हमने उनको वर्ल्ड बुक ऑफ रिकॉर्ड में शामिल किया है, बट इट इज़ ए मैसेज टू एवरीवन नॉट ओनली इन दिस कंट्री बट ऑल ओवर द वर्ल्ड कि अगर आप अपने आप को सस्टेन करना चाहते हैं, एक अच्छी लाइफ जीना चाहते हैं, तो लर्न समथिंग फ्रॉम ताओ। आपसे जानना चाहेंगे आज आप परफॉर्म करने वाले मेरा एक्साइटमेंट मेरे चेहरे पे दिख रहा होगा, एंड मैं कहीं ना कहीं ब्लेस्ड फील करता हूँ, क्योंकि जब ताओ 95 की थी तब मैंने उनके लिए फर्स्ट टाइम परफॉर्म किया था, जब वो 97 की थी तब मैंने सेकंड टाइम परफॉर्म किया था, और अब वो 2 महीने में 99 की होने वाली है और मैं थर्ड टाइम परफॉर्म कर रहा हूँ, तो मेरे लिए हैट्रिक है, एंड इट इज़ गुड कि जब कोई ऐसा इंसान आपको मिलता है और आपको पहचान जाए, तो द मोमेंट आई एंटर्ड संदीप सर्स हाउस उन्होंने मुझे नाम से पहचान के आके हक किया। She meets millions of people throughout the year, हर जगह. At that age, the kind of memory, जिस तरह से वो डांस स्टेप्स को याद रखती हैं, जिस तरह से वो योगा के बारे में बातें करती हैं, जिस तरह से उनकी एक स्पिरिट है जो कभी ना थकने वाली स्पिरिट है और हमेशा अलाइव रहती हैं, तो उनसे सिर्फ 5 मिनट का भी इंटरेक्शन हो, इट हैज़ जस्ट फिल्ड मी अप फॉर द नेक्स्ट सो मेनी इयर्स। जहाँ डांस की बात होती है एक्साइटमेंट नेचुरली आ जाता है, सो जैसे अमित ने कहा, मेरा फर्स्ट परफॉर्मेंस अमित के साथ था संदीप के लिए, एंड आज हमारा थर्ड है, बट हम 2 साल से अलग अलग लोगों के साथ डांस कर रहे हैं, एंड जैसे सर ने कहा 98 अभी 99 होने वाले हैं,
योगा से ही होगा. सो गाइस गेट टू योगा बिकॉज यू नो हम कभी लेजी फील करते हैं कि यार कल कर लेंगे. सो आई थिंक कल नहीं करते हैं, एक इनको देखकर एक सीखो कि अगर आपको वहाँ पहुँचना है, हेल्दी पहुँचना है और इतने अच्छे से पहुँचना है, सो यू नो आपको अपना हेल्थ का ध्यान रखना पड़ेगा. और खुश मिजाज जो हैं वो इतने अडोरेबल हैं, आप दो मिनट बात करो आपको उनसे प्यार हो जाएगा, वो इतनी क्यूट हैं. एंड आई एम वेरी ग्लैड कि उनका रिकॉर्ड में नाम आया है. एंड सर थैंक यू वेरी मच, आप यूके से स्पेशली यहाँ आए हैं उनको अवार्ड देने के लिए. एंड बहुत मज़ा आने वाला है बिकॉज़ वो खुद तो इतना प्यारा डांस करती है, वो दूसरों को कॉम्प्लीमेंट देने से थकती नहीं है. तो बहुत अच्छा लगता है जब उनसे बोलते हैं यू डांस सो गुड, तो बहुत अच्छा लगता है. सो यस, हम चाहते हैं हम उनको एंटरटेन करें और हमारी तरफ से भी हम स्माइल उनके फेस पे लाएं. सो एंजॉय गाइस, थैंक यू. सबसे पहले तो मैं संदीप सोपरकर जी को बधाई देना चाहूँगा कि आदरणीय ताऊ जी को यह पुरस्कार देकर वर्ल्ड बुक ऑफ रिकॉर्ड सम्मानित हुआ है. उनका सम्मान नहीं है, वर्ल्ड बुक ऑफ रिकॉर्ड का सम्मान है. और इस अवसर पर लंदन से डॉक्टर दिवाकर शुक्ल जी जो इस यहाँ मुंबई में पधारे हैं और हमारे साथ आशिमा शर्मा हैं, दिव्या शुक्ल हैं और हम सब मिलकर आज ताऊ जी को जो सम्मान हमने दिया है उससे हम गौरवान्वित महसूस कर रहे हैं. सर देखा जाए तो फिर हॉलीवुड के काफ़ी एक्टर एक्ट्रेस बिल्कुल हमारे और यहाँ तक इंडिया में भी काफ़ी कारनामे कर चुके देखा जाए. हॉलीवुड के अंदर भी हमारे जी हॉलीवुड में भी हमारे पास में कनाडा के अंदर वैंकूवर से, ब्रिटिश कोलंबिया से, ओटावा से, टोरंटो से काफ़ी लोग संपर्क में हैं और हम उनकी लिस्टिंग कर रही हैं. और US के अंदर भी हम लोग कई अभी हमने किया है, फ्लोरिडा के अंदर कुछ लोगों को संपर्क किया है, कैलिफोर्निया में किया है, लॉस एंजलिस में किया है, लॉस वेगस में किया है, सेंट होजे में किया है. धीरे धीरे ये सब चल रहा है, मुंबई की तरफ हमारा रुख हो गया है और धीरे धीरे मुंबई के अंदर काफ़ी बेहतर कलाकार जो आज भी गुमनामी की ज़िंदगी जी रहे हैं हम उनको चुनेंगे और उनको आगे लाएंगे और फिर उनका मुकाम दुनिया भर को बताएंगे. आने वाले दिनों में हम देख सकते हैं जिन्हें बिल्कुल बिल्कुल देख सकते हैं. हम उन लोगों को चुनना चाहते हैं जो बेहतर कलाकार थे, बेहतर कलाकार हैं, पर आज बॉलीवुड में उनकी स्थिति कहीं ना कहीं हम नहीं देख पा रहे हैं. उनकी कला की कद्र करते हुए उनके नाम की लिस्टिंग हम वर्ल्ड बुक ऑफ रिकॉर्ड में करेंगे. फॉर एग्जाम्पल किसी का नाम बता सकते हैं? जैसे अभी हम धर्मेंद्र जी को करने वाले हैं, जितेंद्र जी को करने वाले हैं, प्रेम चोपड़ा जी को करने वाले हैं, ये सब लीजेंड कलाकार हैं. परफॉर्मेंस ऑफ ताऊ जी एक्चुअली शी इज़ अ ड्रीम, शी इज़ इंस्पिरेशन एंड शी इज़ एवरीथिंग फॉर मी बिकॉज आई लव डांस, डांस इज़ माई पैशन. और जब 99 ईयर्स ओल्ड लेडी को हम डांस करते हुए देखते हैं तो ऑब्वियसली सबसे पहले तो आई वॉज हैविंग अ गूज़बम्प्स एंड आई वॉज लुकिंग लाइक दैट ओ माई गॉड लाइक समथिंग लाइक गॉड इज़ डांसिंग इन फ्रंट ऑफ मी. सो आई एम really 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 blessed to be a part of this show today and thanks to Sandeep, thanks to the members of Alma as well as World Book of Record who came here for that. And I'm proud to be a member of World Book of Record today that humne itni achhi shakhsiyat ko chuna aur aaj unhone yahan par hum logo ne rakha. Aur hame sabse zyada Divya jaise ki London se aayi hain ये भी इसी में आज शामिल होना चाहती थी, ये सब चीज़ें देखना चाहती थी. सो हम बस यही कोशिश कर रहे हैं कि जो हम कर सकते हैं वर्ल्ड बुक ऑफ रिकॉर्ड में जितने भी अच्छे लोगों को शामिल कर सकते हैं जो दुनिया भूल चुकी है बट हम उन्हें वापस जैसे ला के दिखा सकते हैं, बस हम वही कोशिश कर रहे हैं. इसीलिए हमने संदीप जी को इसके लिए चुना, हमने थाओ मैम को इसके लिए चुना और आगे जैसे कि कल बताया गया है संतोष जी के द्वारा कि कल मोदी जी भी सम्मानित करने वाले हैं बच्चों को. तो ऐसे ही जो शायद दुनिया नहीं देख पा रही है जिन लोगों को, जिन चीज़ों को, उन चीज़ों को हमारे ज़रिए दिखाया जाएगा. That's It was beautiful to watch her. She's such an inspiration to me, especially because I'm from such a young age, and I was watching her expressions all along, and she has a very expressive face. Even at this age, she looks so young, and her eyes are very sparkly. And to be honest, I was extremely inspired by her. That such an old age, she's doing such an amazing job, and she's so flexible. And she's such a humble person, and it was lovely to watch her. And I thank everyone here for calling me here and inviting me. It's been amazing to watch. Thank you. Thank you.
On stage, Tao's oldest friend here in Bollywood, Kamini Kaushal ma'am, here please. And along with you, ma'am, I would like to invite again the chairman of World Book of Records, Dr. Shukla, and also the president of World Book of Records, Mr. Sharma. Mr. Shukla. Sir, back again. Aap log please Tao ko ye certificate dijiye and the trophy as well of the World Book of Records, which tells that she is the world's oldest ballroom dancer. I think it's a pride moment for all ballroom dancers like us that we finally know who is the world's oldest ballroom dancer. And there's one announcement. Sir, aap kahin jaiye mana abhi yahan pe. There's one announcement that World Record would like to make today here on our dance floor.